स्टार प्लस के सीरियल इश्कबाज में आज चल रहा है चीक का ड्रामा। क्या अनिका और क्या शिवाय दोनों चीख रहे हैं। भाई असल में अनिका को है लिली के फूलों से एलर्जी और इस बात से शिवाय होते हैं अनजान और वो खुद ये फूल यहाँ ले आते हैं। वैसे इस बीच गौरी और ओंकारा भी कर रहे हैं पूरी कोशिश अनिका और शिवाय को मिलाने की, लेकिन इसके साथ साथ मिलने लग गए हैं खुद ओंकारा और गौरी के भी दिल। शिवाय अनिका का एकदम झटके से सब हो गया तो और अब धीरे धीरे दे आर फॉलिंग इनटू द प्लेस ना, वैसा है हमारा अभी धीरे धीरे शुरू हो रहा है। आई से वी आर स्मिटन बाय ईच अदर बट वी डोंट नो अबाउट इट, वी जस्ट गोइंग विद द फ्लो।